हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। फाइनली आज हम जा रहे हैं अपनी अपाचे के लिए नए शूज लेने के लिए, मतलब कि नया टायर लेने के लिए। लेकिन डालने से पहले उसमें करेंगे कुछ बर्नआउट वगैरह, अपन बिल्कुल टायर की धज्जियां उड़ा देंगे। तो उसकी भी क्लिप इसी वीडियो में डाल दूंगा मैं। और देखते हैं कि टायर कितने का आता, कितनी प्लाई का आता, कौन सी कंपनी का अपन टायर लेते हैं, वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो देरी किस बात की, चलते हैं बिना लेट किए। या तो शॉप पे मिलती है या फिर आपको मिलती है ऑन GoPro। कैमरामैन जल्दी फोकस करो। ये कोई शौक नहीं। ये देखिएगा टायर, ये देखिए बिल्कुल ख़त्म कंडीशन, बिल्कुल ख़त्म। गाइस ये देखिए कंडीशन बिल्कुल टायर की, बिल्कुल ये इसमें से तार से निकलने लगे। और ये देखिए बिल्कुल टायर गर्म हो चुका है। और चलो अब लेके चलते हैं इसको शॉप पर और वहाँ कराते हैं चेंज इसको फिर। और फिर उसके बाद मिलते हैं क्योंकि बर्नआउट काफ़ी हो चुका है। चलो कोई फ़ायदा नहीं है अब करने के बाद।